सी चार्जर काहेकि जरूरी यार कौन रही विशेषत्व केते स्पीड रे करथाय चार्जिंग। वर्तमान समय समस्तक पाखरे स्मार्टफोन समय सहित फोन मध्य बदलुछि तासह आसेसरीज मध्य बदलिछि। साधारणतः फोन व्यवहार करने को चार्ज करने को पड़ी थाए। वर्तमान समस्ते स्पीड रे फोन चार्ज करने को चाहते एथिपाई समस्तंकर डिमांड फास्ट चार्जिंग चार्जर अर्थात सी टाइप चार्जर एबे बहुल भाबरे हेउछि व्यवहार किंतु एहाकु नै लोकंक मनरे अनेक प्रश्न जे एहार आवश्यकता कोन एथिरु कोन मिलि थाए लाभ। वर्तमान सबु स्मार्टफोन रे USB 2.0 पोर्ट बदल रे USB टाइप C पोर्ट दिया जाउछि। वर्तमान समय रे सबु स्मार्टफोन रे टाइप C चार्जिंग सपोर्ट आसुछि। टाइप C USB 2.0 पोर्ट अपेक्षा फोन को शीघ्र चार्ज करे। यार सबुठारु बड़ कारण हेउछि विद्युत परिवहन। USB 2.0 पोर्ट सर्वाधिक 20 वाट विद्युत स्थानांतर करि पारे किंतु टाइप C 100 वाट पर्यंत शक्ति स्थानांतर करि पारे। केवल चार्जिंग नुहे USB टाइप C पोर्ट मध्य डाटा ट्रांसफर पई बहुत सहाय्य करथाय। माइक्रो USB 2.0 पोर्ट तुलना रे एथिरे डाटा ट्रांसफर खूब द्रुत गति रे होइथाय। माइक्रो USB 2.0 पोर्ट प्रति सेकेंड रे 450 MB बेग रे डाटा ट्रांसफर करथाय। सेपरि टाइप C प्रति सेकेंड रे 5 GB बेग रे डाटा स्थानांतर करिबारे सहयोग करथाय। या व्यतीत ऑडियो एवं वीडियो कनेक्टर पई टाइप C मध्य व्यवहार करा जाय परिबो। टाइप C 3.5 mm हेडफोन जैक एवं HDMI केबल रो आवश्यकता को मध्य दूर करथाय। एहा व्यतीत USB 2.0 टाइप चार्जर गुडी को ओलटा किंबा सीधा देखि प्लग करबा को आवश्यक होइथाय। एथिबाई व्यवहारकारी को भूल कारणरू अनेक समय रे चार्जिंग पोर्ट भांगी जाइथाय किंतु टाइप C पोर्ट रे एभली कोनोसी समस्या नथाय। याकू पोर्ट रे ओलटा किंबा सीधा प्लग करि परिबे। तेणु वर्तमान समय रे समस्तंकर प्रथम पसंद पलटिछि टाइप C चार्जर। ब्यूरो रिपोर्ट प्रमेय न्यूज 7 डिजिटल।